So once again, obviously a very sweet good morning to all of my dear friends and my students, and welcome to the live classes Suraj School Balarama. And as you know, these are your language classes, and language classes this program is for junior students, and you have been attending these classes for the last 5 days, and I hope that you are learning, you are really enjoying these classes. So keep attending these classes, keep learning, and be continually connected with this program from Suraj School Balarama. And you know that we have discussed about some previous previous classes about some topics like that. Future action we discussed about that, and that we learned how to show the planning. Okay, planning is shown in first language. First of all, I would like to let you know that in first language, how do we show plan? In first language, यानी कि हिंदी में हम plan को कैसे show करते हैं? By using ga, ge, and ki. अब ga, ge, ki अगर हमें हिंदी में मिले, तो English में उस चीज को कैसे show करेंगे? We have one special thing for that is build and shall. Okay. These things we have to use to show the plan in English. Okay? English में plan को show करने के लिए हम क्या use करते हैं? Will और shall use करते हैं. For example, if in Hindi मैं जाऊंगा, then in English I will go. Will plus or first form we will use. Okay? If you talk about another example like that, if you say आप बोलते हो कि मैं खाऊंगा, then in English I will eat. Okay? If in Hindi you say this thing that way, कि मैं लिखूंगा, I will write. There will not be any kind of change in case of will if we change any subject. If we change subject in sentence, sentence में अगर subject को change करेंगे तो will पे कोई effect नहीं होगा. Like वो खाएगा, he will eat. Okay? वो खाएगी, she will eat. वे खाएंगे, they will eat. You will eat. I will eat. Understood? Okay? How to make question in it? Though question is plays important role if you talk about conversation. अगर हम बातचीत की बात करें तो question के बिना हम बातचीत possible नहीं कर सकते. Okay? If we talk about our conversation communication, so question is a very important thing. तो यहाँ हम question कैसे बनाएंगे? More examples like वो school जाता है, he goes to school. Okay? वो खेलता है, he plays. Okay? And in that case question कैसे बनाएंगे? Will को हम subject से पहले लिखेंगे. Okay? Will he play? Yes, he will play. Okay, so he will play. No, he will not play. Understood? So that is the simple sentence and negative sentence and question in case of will if we talk about the future action. Okay, after that you learned how to show the existence and presence of anything in junior concept. Okay, existence, presence, how do we show? By using some suffixes like hai, hu, and ho. Okay, hai, hu, and ho. For example, कि ये मेरा स्कूल, इट शोज द एग्जिस्टेंस ऑफ दिस स्कूल. ओके, ये व्हाइट बोर्ड, इट शोज द एग्जिस्टेंस ऑफ दिस व्हाइट बोर्ड. ओके, मैं इंटेलिजेंट स्टूडेंट, इट शोज योर एग्जिस्टेंस. एग्जिस्टेंस इन प्रेजेंस, हाउ डू वी शो? बाय यूजिंग इज एम आर इन सेकंड लैंग्वेज. इंग्लिश में क्या यूज करते हैं एग्जिस्टेंस प्रेजेंस को शो करने के लिए? वी यूज इज एम आर. ओके, आफ्टर दैट वी लर्न अबाउट हाउ टू शो कंटिन्यूटी. सॉरी, आफ्टर दैट ऑर्डर एंड रिक्वेस्ट. Order और request के लिए हमने क्या use किया था? We used two suffixes for that. Do or do not do. जबकि हमने first language में क्या use किया था? क्या हमारा identification था? We had two suffixes. करो और मत करो. For example, जाओ, go. मत जाओ, do not go. Okay? खाओ, eat. मत खाओ, do not eat. So this thing we had in our first language. After that, what did we use in our second language? English में हमने क्या use किया था? We use some more of the suffixes like do and do not do. खेलो, play. मत खेलो, do not play. Understood? लिखो, write. मत लिखो, do not write. So these were our suffixes if we talk about order and request. After that, we learned about the continuity and frequency. उसके बाद हमने सीखा था कि continuity क्या होती है. Present की continuity के बारे में हमने सीखा था. Present continuity कैसे show करते हैं? First language की हमारी क्या होती है? इसमें हमने हिंदी में देखा था कि when we get कर से कर रहा है, रही है, रहे हैं. Understood? रहा हूँ, रही हूँ. In that case, we are talking about the continuity. यानी कि हम किसकी बात कर रहे हैं? Continuity की बात कर रहे हैं. Continuity मतलब कोई भी कार्य continue है, लगातार चल रहा है. Okay? So first language की हमारी क्या थी? हिंदी में हमने क्या clue मिला था? We got रहा है, रही है, रहे हैं. Okay? After that, what did we use in our second language? Second language में हमने क्या use किया था? We used in second language is and are plus verb first plus ing. Understood?
क्या यूज किया था? इज ए मार्क प्लस वर्ब फर्स्ट प्लस आई एन जी, किसके लिए? टू शो कंटिन्यूटी एंड फ्रीक्वेंसी एंड प्रोग्रेसिवनेस. ओके, सो यस्टरडे वी हैड डिस्कस्ड अबाउट इज एंड एम. कल हमने बात किया था कि हम इन प्रीवियस क्लास वी डिस्कस्ड अबाउट इज एंड एम. इज और एम को कहां यूज करते हैं, क्योंकि तीनों अलग अलग चीजें हैं. ओके, फॉर एग्जाम्पल इज एंड एम आर तीनों अलग चीजें हैं. ओके, इज प्लस वर्ब फर्स्ट प्लस आई एन जी कहां यूज करते हैं, एम प्लस वर्ब फर्स्ट प्लस आई एन जी कहां यूज करते हैं, आर प्लस वर्ब फर्स्ट प्लस आई एन जी कहां यूज करते हैं. तीनों अलग अलग चीजें हैं और अलग अलग जगह पे यूज की जाती हैं. तीनों के लिए अलग अलग क्लू हैं हमारे पास. लाइक वी लर्न अबाउट यस्टरडे हाउ टू यूज, वेयर डू वी यूज इज प्लस वर्ब फर्स्ट आई एन जी. इज और वर्ब फर्स्ट आई एन जी कहां यूज करते हैं, वी यूज इज और आई एन जी विद सिंगुलर और यू से. क्या था हमारा क्लू? विद ही शी इट एंड सिंगुलर सिंगुलर लाइक वह खा रहा है. फर्स्ट लैंग्वेज में हमारा क्लू क्या है? रहा है, रही है. वह खा रहा है. ओके, तो हमने फर्स्ट लैंग्वेज में अगर हमें रहा है मिला, सो व्हाट डू वी हैव टू यूज इज. ओके, तो इसके लिए हम क्या यूज करेंगे? ही. ओके, ही और ही के साथ हमें क्या यूज करना है? इज. खाना क्या होता है? ई ए टी. ओके, और प्लस वर्ब फर्स्ट तो यही है. ओके, और इसके साथ क्या लगा देंगे हम? आईएनजी लगा देंगे. ही इज ईटिंग. दिस इज आवर कंप्लीट सेंटेंस. लाइक दिस मोर एग्जांपल्स वी कैन मेक. इसी के जैसे कल मैंने आपको बताया थे कि हम और भी सेंटेंसेस बना सकते हैं. लाइक वह जा रहा है. ओके, ही इज गोइंग. ओके, वह जा रही है. She is going. Okay, understood? Like that. So we can use more and more. We can make more and more sentences by using these different subjects at the different sense of a sentence. Okay? If you talk about more singular की बात करें, तो बोलेंगे रिया पढ़ रही है. रिया पढ़ रही है. तो रिया is also singular. रिया is. पढ़ना क्या होता है? Reading. Okay? तो ing लगाने के बाद क्या बन जाएगा हमारा? रीडिंग. जैसा मैंने आपको भी बताया रिया इज रीडिंग. अंडरस्टूड? सो नाउ अब हम बात करते हैं एम कहां यूज करते हैं. ओके, और फर्स्ट ऑफ ऑल बिफोर दैट, उससे पहले मैं आपको बता दूं कि इसमें हम सीखेंगे क्वेश्चन कैसे बनाते हैं. बट अब टू मेक क्वेश्चन वी हैव टू यूज इज बिफोर सब्जेक्ट. इसको हम सब्जेक्ट से पहले लेके आएंगे, जैसे हमने इससे पहले वाले कांसेप्ट में किया था, पिछली क्लास में किया था. ओके, तो इसको हम पहले लेके आएंगे. लेट्स मेक सम क्वेश्चन. सेंटेंस क्या है? रिया इज रीडिंग. क्वेश्चन कैसे बनाएंगे? इज को हम सब्जेक्ट से पहले लिखेंगे. इज रिया रीडिंग. ये हमारा क्या बन गया? क्वेश्चन बन गया. यस रिया इज रीडिंग आंसर. और मना करना हो तो हम क्या लगा देंगे? यहां पे नाउन लगा देंगे. ओके, लाइक रिया इज Not reading. Understood? This is our negative sentence. More examples. अगर हम बात करना चाहें और कुछ examples बनाते हैं. For example, कि पापा सो रहे हैं. Okay? पापा is also singular. पापा is सोना क्या होता है? Sleep. और क्या लगाना है साथ में? ing लगाना है. पापा is sleeping. ओके, ऐसे ही हमें क्वेश्चन बनाना है. स्पीच वाले सेंटेंस में बनाता है, यहां कैसे बनेगा होता? वी विल मेक क्वेश्चन विद द हेल्प ऑफ इज. इसको सब्जेक्ट से आगे ले जाएंगे. ओके, इज पापा स्लीपिंग? यस पापा इज स्लीपिंग. नहीं सो रहे हैं, पापा इज. अब यहां क्या लगा रहे हैं? नॉट. Understood? So this is all these three sentences if we talk about is plus verb first ing. I hope this is clear to you. Like simple sentence मैंने आपको बता दिया है, is plus verb first plus ing. Okay? This will be
सिंपल सेंटेंस और इज प्लस आईएनजी कहां लगेगा विद ही शी इट एन एनी सिंगुलर थिंग जैसे नाम बता दिया मैंने आपको कोई सिंगुलर चीज यूज के साथ हम यूज करेंगे अंडरस्टूड और क्वेश्चन कैसे बनाएंगे इसको सब्जेक्ट से पहले लेके आएंगे नाउ वी विल डिस्कस अबाउट एम प्लस वर्ब फर्स्ट प्लस आईएनजी एम प्लस वर्ब फर्स्ट कहां यूज करते हैं एम इज यूज्ड ऑलवेज विद आर एम किसके साथ यूज करते हैं बेटा एम इज ऑलवेज यूज विद आर एम को किसके साथ यूज करेंगे आई के साथ लाइक मैं बोल रहा हूं आई अब हमारा क्या आ गया बोलना क्या होता है स्पीक तो स्पीक के साथ क्या लगा देंगे आई एम स्पीकिंग ओके मैं क्लास अटेंड कर रहा हूं आई एम क्लास अटेंड करना क्या होता है आई एम अटेंडिंग क्या क्लास अंडरस्टूड सो दिस इज आवर कंप्लीट सेंटेंस ओके और एग्जांपल बनाना चाहेंगे कि मैं खेल रहा हूं आई एम प्ले प्लस आईएनजी लगा देंगे आई एम प्लेइंग ओके मैं सो रहा हूं आई एम स्लीपिंग डांस कर रहा हूं आई एम डांसिंग अंडरस्टूड सो लाइक दिस वी कैन मेक मोर एंड मोर सेंटेंसेस विद द हेल्प ऑफ दिस अब यहां हम सीखेंगे कि इसमें क्वेश्चन कैसे बनाएंगे बेटा हियर मेकिंग क्वेश्चन इज वेरी इजी यहां पे हमारा क्वेश्चन बनाना बहुत ही आसान है जैसा कि पीछे वाले में बनाया ओके मेक सम मोर एग्जांपल लाइक कि मैं गा रहा हूं आई एम गाना क्या होता है सिंग और सिंग के साथ आईएनजी लगा देंगे आई एम सिंगिंग ओके अब हम क्वेश्चन कैसे बनाएंगे यहां हम एम को आगे नहीं लेंगे क्योंकि आई का क्वेश्चन जब बनाएंगे तो आई किस में बदल जाएगा यू में बदल जाएगा ओके तो ये हम आर का करने के बाद डिस्कस करेंगे इसका क्वेश्चन कैसे बनाते हैं ये अभी हमारा पेंडिंग है ओके चलो इससे पहले एक बार हम डिस्कस कर लेते हैं क्योंकि ये करने के बाद आपको इजीली समझ आ जाएगा आर प्लस वर्ब फर्स्ट आईएनजी कहां यूज करेंगे इट इज वेरी इजी अब ये इससे भी इजी है आर प्लस वर्ब फर्स्ट आईएनजी वी यूज विद यू वी दे एंड यू वी दे एंड प्लूरल यानी कि मोर देन वन जब एक से ज्यादा की बात हो तो क्या यूज करेंगे आर प्लस वर्ब फर्स्ट प्लस आईएनजी ओके एम किसके लिए यूज करेंगे विद आई ओके इज प्लस वर्ब फर्स्ट आईएनजी आई टोल्ड यू दिस बिफोर ही शी इट एन एनी सिंगुलर थिंग और आर इसका बिल्कुल अपोजिट है अंडरस्टूड अब चलो एक सेंटेंस बनाते हैं कि तुम दौड़ रहे हो ओके तुम जंप कर रहे हो लाइक तो हमारा क्या आ गया यू आ गया ओके यू क्या लगाएंगे आर लगाएंगे यू आर जंप करना क्या होता है जंप और के साथ जंप के साथ क्या लगाते हैं जंपिंग क्योंकि वो फर्स्ट प्लस आईएनजी ओके यू आर जंपिंग अंडरस्टूड ओके और एक और एग्जांपल बनाते हैं ओके लाइक तुम खेल रहे हो यू आर खेलना क्या होता है अभी बताया था प्ले अंडरस्टूड हम खेल रहे हैं तो क्या जाएगा we understood so like this we have to use are clear okay aur kuch ek sentences aapko bana ke dikhata hu where do we use are are ka hum kahan use karte hain so abhi batata hu aapko like ve market ja rahe hain they are good good sir aap bhi karenge try you are sorry they are जब मैं क्या होते हैं गोइंग टू मार्केट अंडरस्टूड हाँ हम क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं यानी कि वी के साथ क्या यूज करना है आर सॉल्व करना क्या होता है सेम थिंग वी आर अब क्या जाए
we are solving kya? Sorry. We are solving quasis. Understood? So like this we have to use R. अब और एग्जांपल्स बनाना चाहेंगे कि टीचर टीचर्स लंच कर रहे हैं. ओके तो क्या यूज करेंगे? टीचर्स यानी कि मोर देन वन हो गए. आर टेकिंग लंच. अंडरस्टूड? ओके और एग्जांपल बनाना चाहेंगे. क्लास में स्टूडेंट्स शोर कर रहे हैं. स्टूडेंट्स शोर कर रहे हैं. स्टूडेंट्स यानी कि मोर देन वन. एस टी यू डी एन टी एस प्लूरल. ओके मोर देन वन आ गया. स्टूडेंट्स आर शोर करना क्या होता है? मेक अ नॉइस. स्टूडेंट्स आर मेकिंग क्या? अंडरस्टूड? So this is our simple sentence. Where do we use R plus verb first ing? Okay? अगर हमें इसका यूज करना है, it means we are talking about singular. तो like student, student is, क्योंकि S क्या शो करता है? Plurality. Student is making noise. Okay? और students are. So for singular we have to use is plus verb first ing. And for plural, यानी कि एक से ज़्यादा हो तो क्या यूज़ करेंगे? R plus ing. मैं शो कर रहा हूँ. I am making noise. Okay? So this is about R plus verb first ing. और कुछ examples हम बताना चाहेंगे. Like हम टीवी देख रहे हैं. ओके वी आर वॉचिंग क्या? टीवी. अंडरस्टूड? सो दिस इज आवर सिंपल सेंटेंस. और नहीं देख रहे हैं, इफ यू मेक नेगेटिव सेंटेंस तो नेगेटिव हमारा कैसे बनेगा? नेगेटिव यू विल यूज नॉट हियर. वी आर नॉट वॉचिंग. Understood? This is our negative sentence. हम खाना खा रहे हैं, we are eating food. हम बोल रहे हैं, we are speaking. नहीं बोल रहे हैं, we are not speaking. अभी हमने सीखा था कि I का question कैसे बनाएंगे. बेटा I का बन जाएगा you जब हम question बनाएंगे. और तो सबसे पहले हम okay like तुम TV नहीं देख रहे हो. You are not watching TV. देख रहे हो? You are watching TV. You are watching TV. In that case, what do we have to use? What do we use? We use. How do we make question here? यहाँ question कैसे बनाते हैं? We make question. अब you के साथ क्या use करेंगे बेटा? R use करेंगे. तो R हमारा कहाँ जाएगा? R will be before you. Are you watching TV? This is our question. So same question will be made here. Okay? तो यहाँ इसका question कैसे बनेगा? इसका question मैं आपको एक बार बना के दिखाता हूँ. I am singing. तो the second person के last question जो सामने है वो question पूछेगा. तो कैसे बनेगा? Are you singing? So this will be a question. So I hope so these points are clear to you all and there will not be any kind of doubt. If there is any doubt, we can have a discussion about it in next class. Okay? So be connected with these classes, keep learning and keep enjoying the class, keep liking and keep subscribing. Thank you for listening and watching this video. That's all for today. Have a good day. Bye-bye. Thank you.